मैं सच कहना चाहता हूँ, I'm telling you the मेरे truth. परमेश्वर ने मुझे हर समय पर हर पल पर मेरे से बातें की और मुझे आशीष दी है। And every moment God talked to me and gave him blessing. मेरा काम है परमेश्वर के नाम से प्रार्थना करना और परमेश्वर के आगे हाथ खड़े करना। It's my work to do the prayer in the name of God. मैं आपको बोलना चाहता हूँ, अगर यहाँ से पुलपट से कहा जाता है अपना दशमांश दो, तो बाइबल में लिखा है। If it tells you that give your offerings, then it is written in the Bible. बाइबल में ऐसा भी लिखा है कि चर्च के पिलर बन जाओ। Bible mentioned that you be the pillar of the church. बाइबल में ऐसा लिखा है कोई दान देता है, दान देने में बना रहे। That Bible says you give the offering, you be stay कोई in प्रार्थना it. करता है, प्रार्थना करने में बना रहे। If you do the prayer, then be stay in कोई it. परमेश्वर का गोस्पेल शेयर करता है, उसमें बना रहे। If you spread the word of God, then you be staying in it. कोई खिलाने में या तो खिलाता रहे। If you give the fruit, then you be कोई staying in it. भविष्यवाणी करता है तो भविष्यवाणी करता रहे। If somebody do prophecy, then you be staying in कोई it. प्रचारक है तो प्रचार करता रहे। If somebody is a preacher, then you do be that. कोई चंगियाई दे रहा है तो चंगियाई देता रहे। If somebody give the healing, then you be stay on that. सब कुछ करो, पर पवित्र आत्मा से भरकर जो व्यक्ति ये चीजें करता है, वो कभी भी अपनी लाइफ में कमी नहीं देखता। वो कमियों से आजाद होकर परमेश्वर की आशीष को देखता है। यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। If you do this with the Holy Spirit, you take the God's blessing. मैंने in the कहा name of आपकी तारीफ Jesus. छोटी है। I say your glory is small.